पश्चिम आभ्यंतरीण ओडिशा रे प्रबल वर्षा वज्रपात सह घड़घड़ीर संभावना 17 जिला को येलो वार्निंग जारी। आज प्रबल वर्षा भीषण वर्षा नहीं 3 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होईछि। एथिसह प्रबलरू अति प्रबल वर्षा नहीं 17 जिला को येलो वार्निंग जारी होईछि। लगाण वर्षा जोगु विभिन्न अंचल में जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ता बेले आगामी 2 दिन पर्यंत एभली स्थिति जारी रहिबो बोली भारतीय पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। विशेषकर पश्चिम आभ्यंतरीण ओडिशा रे प्रबलरू अति प्रबल वर्षार आशंका थिबारु 5 जिला पई ऑरेंज वार्निंग एवं 17 जिला पई येलो वार्निंग जारी होईछि। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, बरगढ़, नुआपड़ा जिले में प्रबलरू अति प्रबल वर्षा सह वज्रपात और घड़घड़ीर संभावना रही। सेहिभଳି देवगढ़, सुवर्णपुर, बलांगीर, बौद्ध, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कंधमाल, कलाहांडी और नवरंगपुर जिले में प्रबल वर्षा सह वज्रपातर आशंका रही। वर्षा जोगु तलिया अंचल में जलबंदी स्थिति, सहरांचल कृत्रिम बन्या और रास्ताघाट में यातायात व्याहत होबार आशंका थिबारु संपृक्त जिला प्रशासन को सतर्क रहिबाकु कुहाଯାଇଛି। सेहिपरि वज्रपात समय अनावश्यक भाव बाहर को न जिबा, बड़ गछ तले आश्रय न नेबा एवं पाणीपाग विभाग परामर्श को पालन करने लोकों को सतर्क करा जायछि। रिपोर्ट ओटीवी डिजिटल।